आप और हम सब जो लिखते हैं वो कुछ अपना ही लिखते हैं और बिल्कुल खास लिखते हैं। तो मेरी भी दो लाइनें हैं। मोहब्बत का एक किस्सा अधूरा रह गया, मोहब्बत का एक किस्सा अधूरा रह गया, इश्क हमको अब इश्क नजर नहीं आता। मोहब्बत का एक किस्सा अधूरा रह गया, इश्क हमको अब इश्क नजर नहीं आता। उसको मिल गया होगा कोई हमसे बेहतर, हमें उस जैसा कोई और नजर नहीं आता। मेरी खामोशी को मेरी मजबूरी ना समझ, कहीं लोग प्यार को तमाशा ना कहें। मेरी खामोशी को मेरी मजबूरी ना समझ, कहीं लोग प्यार को तमाशा ना कहें। सारे इल्जाम ले लिए हमने अपने ऊपर ताकि सारे इल्जाम ले लिए हमने अपने ऊपर ताकि लोग तुझे बेवफा ना कहें। ज्यादा मुश्किल नहीं था उसको फिर से पाना, ज्यादा मुश्किल नहीं था उसको फिर से पाना। लगा रहा बेवक्त उसकी यादों का आना जाना। गैरों की साजिशों का शिकार हुई एक प्रेम कहानी, वो बदले वक्त बदला फिर बदल गया जमाना। देखिए हम सबकी नजरें हैं और मेरी नजरें इश्क को और एक लड़की को किस तरह से देखती है, चार लाइनें। हर नए चेहरे को देखकर सब्र खो देते हो, हर नए चेहरे को देखकर सब्र खो देते हो। किसी भी अनजान शख्स को दिल देते तो कितना जानते हो तुम उसकी शिकायतों को, एक दिन बात ना हो तो उसको बेवफा कह देते हो। शुक्रिया। उसकी नजरों ने तुम्हें देखा, उसकी नजरों ने तुम्हें देखा, उसको इजहार कहते हो। फैल गया आंखों का काजल तुम लाचार कहते हो। कभी देखा है तुमने उसकी आंखों में शांत तूफान को, जो उसने शुरू भी नहीं किया तुम उसे प्यार कहते हो। शुक्रिया शुक्रिया। सबने देखी मेरी मुस्कान, आंखों का गम किसी ने ना देखा। सबने देखी मेरे चेहरे की मुस्कान, आंखों का गम किसी ने ना देखा। बातें तो मुझसे सभी ने की लेकिन ठहर कर हाल किसी ने ना पूछा। देखिए प्यार मोहब्बत तो चलता ही है और मिलना बिछड़ना, लेकिन मिलने के बाद फिर मिलना फिर बिछड़ना मेरे साथ हुआ है। सुनो आप, सालों बाद उनका मैसेज आया, मतलब अलग होने के बाद सालों बाद उनका मैसेज आया तो दिल ने कहा उनको माफ कर दो। भाई किसी से अगर हमने मोहब्बत की है तो फिर भी बिछड़ने के बाद भी हमारे दिल में उसके लिए दया रहती है। सालों बाद उनका मैसेज आया तो दिल ने कहा उनको माफ कर दो, उनका रिप्लाई। ये मेरा यूट्यूब चैनल है, प्लीज इसको लाइक कमेंट और सब्सक्राइब कर दो। यहां खत्म हुई मोहब्बत। उनको हमारे सिगरेट पीने से कोई परेशानी ना थी। समझ रहा हूं मैं आपकी भावनाएं समझ रहा हूं। उनको हमारे सिगरेट पीने से कोई परेशानी ना थी, वो कहा करती थी बस पान मत खाना। उनको हमारे सिगरेट पीने से कोई परेशानी ना थी, वो कहा करती थी कि कभी पान मत खाना, क्योंकि वो नहीं चाहती थी मेरे होठों पर कोई और रंग चढ़े। आप लोग सभी जानते हैं लिव इन रिलेशनशिप, मतलब कि बिना शादी के एक जीवन बिताना। और उसमें एक चीज अच्छी है कि सारे काम आधे आधे होते हैं, कोई छोटा बड़ा काम नहीं होता, सारे काम आधे आधे होते हैं। तो उसके लिए चार लाइन है। सहजादे जैसी थी जिंदगी, आजकल वो वक्त का पाबंद हो रहा है। सहजादे जैसी थी जिंदगी, आजकल वो वक्त का पाबंद हो रहा है। बिना शादी के बना है दूल्हा, लिव इन में उसका नाम हो रहा है। झाड़ू तक नहीं लगाई जिसने कभी अपने घर के आंगन में, आजकल वो सुबह उठ के सबसे पहले रात के बर्तन धो रहा है। साल की शुरुआत है तो चार लाइनें साल के लिए ही।
कैलेंडर में दिन बदले, महीना बदले, फिर बदले साल। कैलेंडर में दिन बदले, महीना बदले, फिर बदले साल। गर्मियां, बरसात, सर्दियां, इन्होंने भी ना पूछा मेरा हाल। समय लगेगा, अभी मेरी अर्जी पहुंची नहीं है उन तक, उनके इंतजार में गुजर जाएगा आने वाला साल। राजनीति के ऊपर, चुनाव आते ही राजनीति रंग बदल लेती है। चुनाव आते ही राजनीति रंग बदल लेती है। विपक्ष सत्ता में होता है, पक्ष हार पर रोती है। कुछ नहीं होने वाला जनता सही कहती है, कुछ नहीं होने वाला जनता सही कहती है। सरकारें बदल जाती हैं पर समस्याएं वही रहती हैं। एक हमारे हिंदुस्तान के ऊपर देखिए, शहादत और आशिकी, चार लाइनें, शहादत और आशिकी। यूं प्यार में लड़के इस कदर आशिक हो जाते हैं, यूं प्यार में लड़के इस कदर आशिक हो जाते हैं, खोए खोए रहते हैं, खाना पीना भूल जाते हैं, बस इतनी सी शिकायत है तुमसे देश के लोंडो, बस इतनी सी शिकायत है तुमसे देश के लोंडो, मोहब्बत याद रखते हैं शहादत भूल जाते हैं। आसमान को कितना भी हो अपनी ऊंचाई का गुमान, आसमान को कितना भी हो अपनी ऊंचाई का गुमान, जमीन पर आ नहीं सकता, और समंदर में कितना भी पानी सही वो किसी की प्यास बुझा नहीं सकता। पी के देखना कभी नमकीन पानी हो। हाँ जी, हो गया। अच्छा अच्छा, बस एक और दो लाइनों का। मेरी 3 महीने से मेरी सैलरी नहीं आई है, लेकिन फिर भी मैंने इनकी पेमेंट करी है। तो अपने मैनेजर को मैंने अपना दर्द अब 4 लाइनों में सुनाया। कुमार भाई की शायरी है तुम्हारे बिना, सुनी होगी आप सभी ने, तो उसी में 4 लाइनें मेरी। यहाँ तुम्हारे बिना का मतलब सैलरी से होगा। तुम्हारे बिना का मतलब सैलरी से होगा। नौकरी चल रही है तुम्हारे बिना, मेरा घर चल रहा है तुम्हारे बिना, इतना क्यों रूठी हो तुम हमसे सनम, मैं तो कुछ भी नहीं हूं तुम्हारे बिना। बहुत बहुत शुक्रिया। वाह भाई, वाह वाह।